बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साल 2024 आपकी किस्मत के तमाम बंद दरवाजे खुलवा देगा और आपकी जिंदगी में रिज़्क और दौलत का तूफान आ जाएगा। पूरा साल खुशियां और खुशहालियां और नेमतें पाना चाहते हैं तो नए साल के पहले महीने में किसी भी नमाज के बाद एक तस्बीह 3 मर्तबा अव्वल आखिर दुरूद पाक और इसमें बारी ताला या अव्वलू पढ़ेंगे, यानी 100 मर्तबा। इंशाअल्लाह ताला पूरा साल आप अल्लाह की रहमतों और बरकतों में रहेंगे। दौलत और रिज़्क आप पर आशिक हो जाएगा। जो शख्स हर वक्त बावजू रहेगा वो जादू और जिन्नात से महफूज रहेगा। अगर आपके चेहरे पर निशान हैं तो लीमू के छिलकों को चेहरे पर मसलने से तमाम दाग धब्बे स्याहियां फौरन ही खत्म हो जाएंगे। कच्चे फल और कच्ची रोटी खाने से जहन कमजोर होता है। अगर आपने अपने गुर्दों की पथरी से जान छुड़वानी है तो रोजाना केले का रस पी लिया करो। नहाने के बाद सब्ज चाय पीने से बदन की कमजोरी दूर होती है। जिनको भूख ना लगती हो वो निहार मुंह केला खाया करें। इंशाअल्लाह भूख लगना शुरू हो जाएगी। पानी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीने से इंशाअल्लाह पेट की सफाई हो जाएगी। निहार मुंह 2 गिलास पानी पीने से इंसान का दिमाग तेज होता है। अगर आपके बाल गिर रहे हैं तो जैतून का तेल सर पर लगाना शुरू कर दें, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। सरसों के तेल में नीम के पत्ते जलाकर अपने दांतों में लगाओ, दांत का दर्द फौरन ही ठीक हो जाएगा। निहार मुंह हवा में लंबी लंबी सांसें लेने से दिल की कई बीमारियां खत्म हो जाती हैं। ब्लड प्रेशर कम करने के लिए चकंदर का इस्तेमाल किया करो। निहार मुंह शहद का 1 चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफा हो जाता है और जिस्म को ताकत मिलती है। खाना खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन खाने से मोटापा दूर हो जाता है। नजर को बेहतर करने के लिए शकरकंदी खाना बहुत मुफीद है। जब आप मुस्कुराते हैं तो आपके बदन में तवानाई कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। अगर आप पैदल चलने से पहले यानी सुबह की वॉक से पहले 1 दाना अंजीर खा लिया करें तो आपके जिस्म के जोड़ और घुटने बहुत मजबूत हो जाएंगे। गर्म दूध में ज़ाफ़रान मिलाकर पीने से सीने की बलगम दूर हो जाती है। दांतों का काम आंतों से मत लो, यानी खाते वक्त हर निवाले को कम अज कम 33 बार जरूर चबाया करें। जिनको खुश्क खांसी हो जाए वो रात को सोने से पहले गर्म दूध में 1 चम्मच देसी घी का डालकर पी लिया करें। इंशाअल्लाह हर किस्म की खांसी दूर हो जाएगी। 7 अदद किशमिश लें और सूरत फातिहा 7 बार पढ़कर किशमिश पे दम करें और खा लें। 40 रोज तक अमल करें। इंशाअल्लाह आपका हाफजा बेहतरीन हो जाएगा और तमाम बीमारियों से शिफा मिलेगी। खून की कमी दूर होगी
और आपके चेहरे की खूबसूरती में 4 चांद लग जाएंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह करीम आप सब पर हमेशा ऐसे ही आप पर अपनी रहमतों के साए कायम रखे। आमीन सुम आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा।